सब्सक्राइब कीजिए अंकित टेक जोन को और बजाइए इस घंटे को टेक्निकल वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे जियो फीचर्स फ़ोन की। तो हाय गाइस, दिस इज अंकित पंचाल एंड यू वाचिंग अंकित टेक जोन। दोस्तों हम जियो फीचर्स फ़ोन के बॉक्स पे आ चुके हैं। आप देखिए कुछ इस तरह का बॉक्स है, ब्लू कलर का बॉक्स है, काफ़ी दिखने में डिसेंट लग रहा है। और दोस्तों चलिए आगे मैं इसके बॉक्स को ओपन करके देख लेता हूँ उसमें क्या क्या चीज़ें हैं। चलिए फ्रेंड्स इसे ओपन कर लेते हैं। जब इसे फ्रंट में जाएंगे देखिए तो यहाँ पे ये दिखा रहा है कि आप इस मोबाइल को आप टीवी से कनेक्ट कर सकते हैं। इसे ओपन कर लेते हैं। जब इसे ओपन कर लेंगे आपको मोबाइल दिखेगा, इसे भी हम लोग निकाल के साइड में कर लेते हैं और साथ साथ आपको एक बैटरी मिल जाती है और आपके साथ यूज़र मैन्युअल गाइड भी मिल जाता है, उसे भी हम लोग निकाल के साइड में रख देते हैं। और देखते हैं इस बॉक्स में और क्या क्या मिलता है। आपको एक चार्जर मिल जाएगा जो और मोबाइलों के साथ मिलता है। चलिए फ्रेंड फटाफट इसके स्पेसिफिकेशन जान लेते हैं। जैसे कि आप डिस्प्ले देख रहे होंगे, आप एचडी वॉइस एंड वीडियो कॉल कर सकते हैं। 2.4 इंच का QVGA TFT डिस्प्ले मिल जाएगा। 2 मेगापिक्सल VGA कैमरा मिल जाएगा, 2 कैमरा मिलेगा फ्रंट और बैक। आप वाईफाई कनेक्टिविटी मिल जाएगी। इंडियन मल्टीपल लैंग्वेज मिल जाएगा। 128 GB का आप मेमोरी कार्ड लगा के इसके एक्सटर्नल स्टोरेज को बढ़ा सकते हैं। साथ ही साथ 4G इंटरनेट ब्राउजिंग मिल जाएगा जो कि मोबाइल के साथ कंपनी का ही होगा। साथ ही साथ आपको 2000 mAh बैटरी मिल जाएगी। वायरलेस FM रेडियो, GPS, ब्लूटूथ। अगर हम इसके रैम की बात करें तो 512 MB रैम। अगर इंटरनल स्टोरेज की बात करें 4GB आपको इंटरनल स्टोरेज मिल जाएगा। और इसके साथ ही साथ आपको वॉइस असिस्टेंट मिल सकता है जिसके थ्रू अपने वॉइस के थ्रू आप मोबाइल को कंट्रोल कर सकते हैं। तो फ्रेंड कुछ इसके स्पेसिफिकेशन है। अब चलिए मोबाइल को ऑन करके देख लेते हैं और अंदर क्या फीचर्स हैं। चलिए फ्रेंड्स इसे हम लोग ऑन कर लेते हैं। इसे ऑन कर लेंगे तो फ्रेंड्स आप देख लेगा जो मोबाइल ये रन करेगा ये KaiOS प्लेटफॉर्म पे रन करेगा। और इसे ऑन हो जाने दीजिए। बैक से कुछ इस तरह है जो कि कैमरा, ये बैक कैमरा है, बगल में स्पीकर है और इसमें ये C टाइप का USB चार्जर मिल जाएगा। और फ्रंट से ओपन करेंगे तो कीपैड देख लीजिए, देखने में काफ़ी स्मूथ है, काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है मोबाइल। और इसका डिस्प्ले की बात करें 2.4 इंच का QVGA TFT डिस्प्ले है, आप ये देख लीजिए। इसके मेनू में चलेंगे, मेनू के अंदर क्या क्या और फंक्शंस है आपको दिखाता हूँ मैं। इसे अभी कुछ इस तरह के मोबाइल है तो काफ़ी कंफर्ट है। मोबाइल हाथ में लेने के बाद काफ़ी कंफर्ट और काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। वेट भी ज़्यादा नहीं इस मोबाइल का। इसे मेन्यू को ओपन कर लेते हैं तो फ्रेंड सबसे पहले आपको एक नोट मिल जाएगा। बगल में अगर जाएंगे तो कॉल लॉग्स मिल जाएंगे, कॉन्टैक्ट मिल जाएंगे। देखिए बगल में कॉन्टैक्ट है, जियो स्टोर है और कैमरा है। तो हम लोग जियो स्टोर में चलते फ्रेंड, देखते हैं इसके अंदर क्या क्या आपको। फ्रेंड जियो स्टोर में आपको जो KaiOS के जो एप्लीकेशन है, जो डेवलपर है उन्होंने अभी तक सिर्फ 2 एप्लीकेशन बनाए हैं, जियो वीडियो कॉल और फेसबुक अभी तक बनाए हैं। धीरे धीरे सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे। इसके साथ इंटरटेनमेंट के लिए आपको जियो सिनेमा, म्यूजिक, जियो TV, कुछ इस तरह के फंक्शंस हैं। आपको मैं फटाफट दिखा देता हूँ। इसके साथ ही साथ इसमें एक कैमरा भी है, कैमरा आपको टेस्ट करके दिखा देते हैं। कैमरा ओपन कर लेते हैं तो फ्रेंड ये इसमें बैक कैमरा और फ्रंट कैमरा दोनों हैं। देखिए फ्रेंड एक पिक है, आपको मैं एक फ़ोटो एक लेके भी दिखा दूंगा। ये है, इसमें देखिए रियर और फ्रंट आपको दोनों ऑप्शन दिखा रहा है। तो कुछ ये कैमरा है, आप देख लीजिए। कैमरा काफ़ी अच्छा है इस मोबाइल के हिसाब से, इस रेंज के हिसाब से। 1500 रुपये में मोबाइल और आपको क्या चाहिए फ्रेंड्स। ये और दूसरा एक एप्लीकेशन है कैलेंडर, इसमें आप कैलेंडर भी बहुत सारे इसमें इसके जो होने चाहिए 1500 रुपये के हिसाब से काफ़ी इसमें फीचर्स हैं। और ये म्यूज़िक है, काफ़ी फंक्शन है, आपको मैं धीरे धीरे सारे दिखा देता हूँ। और साथ में फ्रेंड आपको एक ब्राउज़र इसका दिखा देते हैं। ब्राउज़र का जो इसका फर्स्ट जो लुक है कैसा है, तो काफ़ी अच्छा है। नॉर्मल ब्राउज़र है, एक मोबाइल जिस तरह होना चाहिए कीपैड मोबाइल में वैसा एक ब्राउज़र है। काफ़ी फास्ट इंटरनेट भी चल रहा है। देखिए फ्रेंड्स में मैंने एक यूट्यूब आपको ओपन करके दिखा दिया है। तो यहाँ पे एक यूट्यूब का ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे एक वीडियो भी आपको चला के आपको उसका साउंड भी सुना दूँगा। तो साउंड एक कहना मतलब ये कि मोबाइल ओवरऑल मोबाइल एक धमाका है, काफ़ी अच्छा इसके फंक्शंस है। मोबाइल अच्छा वर्क भी कर रहा है। ये सॉन्ग है, आप सॉन्ग जरूर सुन लीजिएगा। फ्रेंड चलिए इसके एक सेटिंग में हम लोग चल के देख लेते हैं सेटिंग में क्या क्या है। जैसे कि आपको दिख रहा होगा एयरप्लेन मोड है, मोबाइल नेटवर्क डेटा जैसे ऑन ऑफ कर सकते हैं, वाईफाई आपको दिख रहा है, ब्लूटूथ है। मैंने सारे स्पेसिफिकेशन आपको मैंने वैसे बता दिए हैं। आप जल्दी से जल्दी आप देख लीजिए क्या है।
आई होप दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।